हाय व्यूअर्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ड्यूअल स्टार्टर की ड्राइंग और प्रैक्टिकली कैसे काम करता है। ड्यूअल स्टार्टर का मैं वायरिंग करके भी आपको दिखाऊंगा। पहले मैं उसका ड्राइंग बना देता हूँ। इसमें सिंपल बनाऊंगा, सेफ्टी जो कुछ भी आप ले सकते हैं बाद में। जैसे ये वोल्टेज आएगा, ये कंट्रोल का ड्राइंग में बनाऊंगा। ये स्टॉप, ये स्टार्ट और तो ये कॉन्टैक्ट रहेगा K1 का NO, ये K1 का कॉयल है और ये न्यूटन है। ये सिंपल सा है कि मैंने ड्राइंग बनाया है। अगर आप इसमें कुछ प्रोटेक्शन और भी बहुत सारा दे सकते हैं, जैसे ओवरलोड है, इधर ओवरलोड का NC भी दे सकते हैं थ्रू ओवरलोड, NC कॉन्टैक्ट ओवरलोड का। ये मेरा जो कॉमन वोल्टेज आएगा, चाहे 24 वोल्ट है या 220 है सीधा। और ये स्टॉप बटन है, स्टॉप पुश बटन। और उसके बाद अगर आपको जो मोटर का ओवरलोड रिले है उसका कॉन्टैक्ट यूज़ करना है तो वो NC कॉन्टैक्ट यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद सीधा ये एक स्टार्ट पुश बटन है ये। और ये जो हमारा K1 जो हमारा कॉन्टैक्टर है मोटर का, उसका NO कॉन्टैक्ट है। तो सीधा हमारा K1 पकड़ेगा। न्यूटन जो हम डायरेक्ट देंगे। कैसे पकड़ेगा ये जैसे हम इस कंट्रोल सप्लाई ऑन करेंगे, ये हमारा सप्लाई NC के थ्रू आके इधर रुकेगा, ठीक है। और उधर एक कॉन्टैक्ट के NO के एक साइड में रुकेगा। जैसे हम इसको पुश बटन को एक बार प्रेस करेंगे तो हमारा सीधा कॉन्टैक्टर लग जाएगा। कॉन्टैक्टर लगने के टाइम हमारा जो सप्लाई है वो इधर से आके सीधा कॉन्टैक्टर कंटिन्यू पकड़ करेगा। और ये पुश बटन खाली एक पल्स है, पल्स से ऑन करेंगे तो ऑन हो जाएगा। और जब हम इसको ऑफ़ करना है तो ये जो हमारा ऊपर स्टॉप पुश बटन है NC कॉन्टैक्ट, इसको हम जब प्रेस करेंगे तो हमारा कॉन्टैक्टर छूट जाएगा, तो मोटर बंद हो जाएगा। तो मैंने इसका कनेक्शन भी इधर किए हैं सेम ऐसे, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये मेरे पास माइनस है 24 वोल्ट, ये माइनस ये वाला माइनस ये मैंने डायरेक्ट दे दिया इसके कॉन्टैक्टर के A2 में। तो ये प्लस एज पर ड्राइंग, ये हमारा प्लस आएगा सीधा NC कॉन्टैक्ट में, स्टॉप में। ये इधर जैसे ये है, ये मेरा ये स्विच है इधर, ठीक है। उसके बाद सप्लाई आएगा ये इधर कॉन्टैक्टर के NO में, ठीक है। ये एक सप्लाई कॉन्टैक्टर के NO में आएगा और दूसरा वही सेम सप्लाई स्टार्ट पुश बटन के एक साइड में आएगा। जैसे ये वायर निकल गया, एक मिनट। तो ये हमारा स्टॉप पुश बटन से आके सीधा कॉन्टैक्टर के NO में आएगा और सेम सप्लाई हमारा जो स्टार्ट वाला पुश बटन है उसके एक कॉन्टैक्ट में रुकेगा। जैसे हम इसको स्टार्ट करेंगे तो सीधा सप्लाई इधर से आके इधर से सीधा कोयल में जाएगा, कॉन्टैक्टर की कोयल में। तो मैं आपको इसको चेक करके भी दिखाता हूँ, ट्रायल। सबसे पहले कॉन्टैक्टर का ये आपको मालूम होना चाहिए कि कॉन्टैक्ट जो एक्सिलरी कॉन्टैक्ट इसमें चाहिए। ये तो कॉन्टैक्टर के साथ में ही है। ये इधर तीनों कॉन्टैक्टर में 3 फेस इनपुट और इधर से निकल के मोटर में जाएगा। तो ये हमारा एक्सिलरी कॉन्टैक्ट है NO। कुछ कॉन्टैक्टर का साइड में लगा रहता है, कुछ का ऊपर लगा रहता है, वो सब आपको मालूम होना चाहिए। तो ये मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। ये देखिए, इसको प्रेस करेंगे एक बार तो स्टार्ट हो जाएगा, तो इसको एक बार प्रेस करेंगे तो ऑफ हो जाएगा, ऐसा सेम। तो एकदम सिंपल है। अगर आप थोड़ा सा ड्राइंग पढ़ सकते हैं तो ड्राइंग बना के भी कर सकते हैं। स्टार्ट,
पुश बटन मैंने दोनों रेड कलर के लिए, नॉर्मल ये जो एनसी वाला रेड रहता है और दूसरा जो है वो दूसरा कलर रहता है ग्रीन या ब्लैक या कुछ भी। स्टार्ट, स्टॉप। ओके व्यूअर्स, ये डीओ स्टार्टर का प्रैक्टिकली मैंने आपको करके दिखाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गुड बाय।